Good morning students. So beta, today we are going to start with the third problem from the set. Okay, and you know that the topic is undergoing is object passing, means we have to work with multiple objects. Okay class, so just first give a look to the problem itself. So question number 3, it says that define a class with name distance, with member function with the member function feet and inch as integer, means two data members are there, feet and inch. The next method is void readdata, then integer convert, it returns the distance in inches. And then next method, two more methods are given, volume and area, which accept the objects of distance class. Okay, and they calculate the volume and area. And the last method is to display the distance in feet and inches. And after that, finally it is told that use the above class definition to input the dimensions of the room and calculates the volume in inch cube and area in inch square. Okay children, so it is the problem that we have to create a class with two data member, feet and inches. Okay, and finally we have to take three measurements. Okay, for example, suppose if we take a room and three dimensions are given, length, width and height. Okay, so we have to create children three objects in this class for length, width and height. And then we have to convert these feet and inches into the inches only, and finally we will calculate the volume and area with the help of these measurements. Okay children, so now we move to the answer part. Okay, so now look at the answer. Okay, here we have the class, the name of the class is distance is given, having two data members. In this program children, at few places you will see that no blank space is there, so you know that where we have to include that. For example, in the first line, integer, feet and inches, there will be one blank space in between. Okay, so integer, feet and inch, these are the two data member. The first method is given, void read data, which accept the measurements in form of feet and inch. And then next method is beta, int convert. Int convert means what it does, it converts the whole measurement into inches itself and returns the answer. Then two more methods are there, void volume and void area. And finally we have the method to print the information. Okay children, and as I told you it earlier also, okay, in this program the main method is very important. Okay, we have to learn that how to manage these all things. Okay, so I take you to the main method. So now just look at the first line. The first line is distance len equal to new distance. There is no blank space, you have to include it here. So the name of the object is length. So suppose that if I take one object, I create one object here as a length. Okay, so you know that this object will be having two data members, one for feet and one for inch. Okay, so feet and inch, these are the two data members of length object. In the same way, we move to the next line of the main. In the next line children, it is told distance width. Okay, so again one more object will be created with the data member width. So you know that this object will also have two data members, feet and inch. Okay, and in the same way, in the third line children, one more data member is created, that is HT, means height. So one more object will be created with the name HT, and it will be also having two data members for feet and inch. Okay children, after that look at the next line of the main. What is told? Len dot read data, vid dot read data and ht dot read data, means all these three object, you know, they will be also having the all the member methods of this class. For example, convert, volume, area and display, all these four method will exist in all these objects
ठीक है ना, ये चारों ऑब्जेक्ट के पास ये सारे मेथड होंगे. आफ्टर दैट चिल्ड्रेन व्हेन यू विल से दैट लेंड और रीड डेटा, सो यू नो दैट द फर्स्ट मेथड रीड डेटा कॉपी ऑफ दिस मेथड विल एग्जीक्यूट फॉर द फर्स्ट ऑब्जेक्ट लेन एंड इट विल टेक द एंट्री ऑफ फीट एंड इंचेस. ओके, सो सपोज दैट इफ आई इनपुट 5 इन द फीट एंड 10 इनटू द इंचेस, ठीक है, सो द फर्स्ट ऑब्जेक्ट विल गेट इट्स वैल्यूज. ओके, आफ्टर दैट नेक्स्ट स्टेटमेंट इज विद डॉट रीड डेटा, यो सेकेंड ऑब्जेक्ट है विद, यहाँ पे ये फंक्शन चलेगा एंड इट विल, तो सो यू नो दैट वी आर कॉलिंग द मेथड फ्रॉम द विद डॉट थ्रू द विद ऑब्जेक्ट. तो अब की बार जो फीट और इंचेस की एंट्री होगी वो विद के फीट और इंचेस में होगी. तो सपोज आपने इनपुट कर दिया 4 and 2. ओके, एंड इन द सेम वे द थर्ड ऑब्जेक्ट विल ऑल्सो कॉल द सेम मेथड रीड डेटा एंड सपोज आई इनपुट 2 and 6. ओके चिल्ड्रन, सो इन दिस वे वी क्रिएटेड 3 ऑब्जेक्ट्स एंड एंटर्ड ऑल द वैल्यूज फॉर दीज ऑब्जेक्ट. ओके, इसके बाद क्या किया मैंने, लेन डॉट डिस्प्ले विद डॉट डिस्प्ले एंड एच टी डॉट डिस्प्ले. मैंने बेटा ये लास्ट वाला मेथड कॉल किया, ठीक है, और ये क्या करेगा मेथड, ये तीनों ऑब्जेक्ट के फीट और इंचेस प्रिंट कर देगा, ठीक है ना. तो हमारे पास ये सारे आंसर आ जाएंगे, 5 feet and 10 inches पहले ऑब्जेक्ट का, ठीक है, 4 feet and 2 inches सेकंड का और 2 feet and 6 inches थर्ड ऑब्जेक्ट का. तो हमारी लेंथ विड्थ और हाइट ऐसे बेटा अलग अलग प्रिंट हो जाएगी. इसके बाद अब हम लोग चलते हैं मेन जॉब पे जो हमें यहाँ पे सीखना है, ठीक है ना. सबसे मेन जो इम्पोर्टेंट टास्क यहाँ पे क्या दिया गया है कि नाउ वी हैव टू कैलकुलेट द एरिया एंड वॉल्यूम. सो यू नो टू कि दैट टू कैलकुलेट द एरिया वी नीड 2 मेजरमेंट, लेंथ एंड विड्थ. मीन्स कि फर्स्ट 2 ऑब्जेक्ट्स विल बी एंगेज, ठीक है ना. पहले काम के लिए हमें केवल ये फर्स्ट 2 ऑब्जेक्ट एंगेज करने हैं, लेंथ वाला और विड्थ वाला, ठीक है. हमें केवल ये 2 मेजरमेंट चाहिए. और ये देखिए कि एरिया कैलकुलेट करने के लिए कौन सा मेथड दिया गया है, ये मेथड है मेरे पास एरिया कैलकुलेट करने के लिए. तो ज़रा इसका जो हेडर है वो चेक करिए क्या दिया है, वॉइड एरिया डिस्टेंस W. तो देखो बेटा खास बात क्या है यहाँ पे कि एरिया कैलकुलेट करने के लिए जो मेथड दिया गया है, इट इज़ एक्सेप्टिंग 1 ऑब्जेक्ट ऑफ द सेम क्लास दैट इज डिस्टेंस. इस मेथड से काम करवाने के लिए हमको डिस्टेंस क्लास का 1 ऑब्जेक्ट पास करना है. लेकिन फिर यहाँ पे वही चीज़ जो मैंने आपको लास्ट 2 प्रोग्राम से रिपीट कर रहा हूँ कि पहली चीज़ हमारे माइंड में यह आएगी कि एरिया कैलकुलेट करने के लिए 2 मेजरमेंट चाहिए और पास खाली 1 ऑब्जेक्ट कर रहे हैं, तो ये कैसे होगा, यानी 1 मेजरमेंट से हम एरिया कैसे निकाल लेंगे. तो बेटा मैंने आपको 2 क्लासेस से यही बता रहा हूँ कि इसमें कोई परेशान होने वाली बात नहीं है. 2 मेजरमेंट चाहिए तो 1 तो पास होके आ रहा है और 1 कौन बन जाएगा, करेंट ऑब्जेक्ट, ठीक है ना, यानी कि जिस ऑब्जेक्ट के अंदर ये यहाँ पे फंक्शन एग्जीक्यूट करेगा. तो मेरे पास 2 ऑप्शन है कि मैं लेंथ को बना लूँ करेंट ऑब्जेक्ट और विड्थ को उसके अंदर पास कर दूँ, तो 1 लेंथ खुद हो जाएगा और विड्थ पास होके आ जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन. सेकंड ऑप्शन क्या है कि विड्थ को बना लो करेंट ऑब्जेक्ट और लेंथ को उसके अंदर पास कर दो, ठीक है ना. तो ऐसे 2 मेजरमेंट आपस में कम्युनिकेट कर सकते हैं, 2 ऑब्जेक्ट आपस में कम्युनिकेट कर सकते हैं. तो मैंने ये काम कैसे किया, जरा मेन में देखिए. मैंने क्या लिखा मेन में, लेन डॉट एरिया विड, ठीक है, मैंने जो स्टेटमेंट यूज़ किया, तो लेन डॉट एरिया यानी कि ये जो एरिया वाला फंक्शन है इसको बेटा मैंने कहाँ कॉल किया, लेंथ की बॉडी में, यानी कि फर्स्ट ऑब्जेक्ट में, यानी कि मैंने क्या किया बेटा, लेंथ को अपना करेंट ऑब्जेक्ट बना लिया, ठीक है ना. तो ये जो लेंथ है आपने कॉल किया फंक्शन यहाँ से, तो लेंथ क्या बन गया मेरा, करेंट ऑब्जेक्ट बन गया, ठीक है. और मैंने विड्थ को इसके अंदर पास कर दिया. ध्यान दीजिए क्या लिखा है, जब एरिया वाला मेथड कॉल किया मेन में तो यहाँ पास किया क्या है, विड्थ. और ये विड्थ जब ऊपर जाएगा फंक्शन के पास तो कहाँ जाके स्टोर हो जाएगा, W के नाम से, यानी बेटा ये विड जब यहाँ पे आएगा तो ये कौन से नाम से यहाँ पे जाना जाएगा, W के नाम से, ठीक है. और W के पास 2 वैल्यू हैं, फीट और इंचेस, तो यही विड वाली 4 and 2 2 वैल्यू होंगी. और इनको आप कैसे करोगे, एक्सेस W डॉट फिट या W डॉट इंच, ठीक है. इसके बाद बेटा अब हमें क्या करना है कि पहले तो हमें ये जो लेंथ और
len और w, यानी करंट ऑब्जेक्ट और w, ये जो दोनों ऑब्जेक्ट हैं इनके मेजरमेंट बेटा फीट और इंचेस में है, और मुझे एरिया किस में निकालना है, इंच स्क्वायर में। तो इसके लिए पहला काम मुझे क्या करना पड़ेगा, इन दोनों मेजरमेंट को पहले इंचेस में कन्वर्ट करना पड़ेगा। और इस काम के लिए मेरे पास देखिए यहाँ पे सेकंड मेथड दिया गया था, कौन सा, इंट कन्वर्ट। कन्वर्ट मेथड क्या करता है बेटा कि जिस भी मेथड के अंदर से कॉल करोगे वो उसके फीट को 12 से मल्टीप्लाई करता है। आपको पता है कि 1 फीट इज इक्वल टू 12 इंचेस, तो फीट को 12 से मल्टीप्लाई करके बाकी जो इंच वाला डेटा मेंबर है उसमें ऐड कर देगा। सो देन द होल मेजरमेंट विल कन्वर्ट टू इंचेस एंड आफ्टर दैट द मेथड विल रिटर्न दैट वैल्यू। ठीक है, तो अब आ जाइए फंक्शन के अंदर, एरिया के अंदर। तो पहला काम मुझे क्या करना है, करंट ऑब्जेक्ट और आर्गुमेंट ऑब्जेक्ट दोनों के मेजरमेंट को इंच में कन्वर्ट करना है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे पहली लाइन मैंने क्या बोला, इंटीजर ए इक्वल टू दिस डॉट कन्वर्ट। अब ध्यान दीजिए दिस डॉट कन्वर्ट, ये दिस कीवर्ड हम लोग क्यों यूज़ करते हैं, करंट ऑब्जेक्ट को रिप्रेजेंट करने के लिए। तो अब आप ये सोचो कि ये फंक्शन इस समय कहाँ चल रहा है, एरिया लेंथ की बॉडी में, यानी लेंथ है करंट ऑब्जेक्ट। तो यानी कि लेंथ अपने अंदर से कौन सा फंक्शन कॉल कर रहा है, कन्वर्ट वाला। ठीक है, यानी ये जो कन्वर्ट वाला मेथड है कहाँ चलेगा, लेंथ की बॉडी में। और जब आप यहाँ पे ये लाइन चलेगी रिटर्न फीट इंटू 12, तो ये फीट कहाँ का होगा, लेंथ का। तो क्या वैल्यू है बेटा, 5 इंटू 12 यानी कि 60 और प्लस इंचेस यानी 10, यानी कितना आंसर आ गया आपका, 70 आ गया। तो ये क्या करेगा यहाँ पे, 70 रिटर्न कर देगा, यानी ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 70। तो ये देखिए जो वैल्यू लौट के आएगी, ये जो वैल्यू यहाँ पे 70 करेगा रिटर्न, जब यहाँ फंक्शन में आएगा तो कहाँ जाके स्टोर हो जाएगा, ए में, और ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी अब यहाँ पे, 70 हो जाएगी। ठीक है, ऐसे ही फिर अगली लाइन देखिए फंक्शन की क्या चलेगी, इंटीजर बी इक्वल टू डब्लू डॉट कन्वर्ट। ये कौन सा फंक्शन है, ये ऑब्जेक्ट कौन सा है, डब्लू, जो आर्गुमेंट जो पास होके आया था। ठीक है ना, तो अब ये जो ऑब्जेक्ट है डब्लू, ये अपनी बॉडी से यही सेम फंक्शन कॉल करेगा, कौन सा, कन्वर्ट। तो ध्यान दीजिए फंक्शन आपने कहाँ से कॉल किया, डब्लू डॉट, यानी इस समय डब्लू आपका करंट ऑब्जेक्ट है। ये फंक्शन कहाँ चलेगा, डब्लू की बॉडी में। तो जब आप कहोगे रिटर्न फीट इंटू 12 प्लस इंचेस, तो ये फीट और इंचेस कहाँ के होंगे, डब्लू के होंगे। ठीक है, क्योंकि डब्लू की बॉडी में चल रहा है, तो डब्लू के फीट की वैल्यू 4 है और इंचेस की वैल्यू 2 है। तो 12 4 जा 48 और प्लस 2 यानी कितना आंसर आ जाएगा, 50। ठीक है, तो यहाँ पे ये जो बी की वैल्यू है वो कितनी होगी, 50, और ये वैल्यू जो रिटर्न होके आएगी और ये बी में स्टोर हो जाएगी, और बी की वैल्यू बेटा कितनी हो जाएगी यहाँ पे, 50 हो जाएगी। तो ऐसे ये देखिए लेंथ कितना आ गया, 70 इंचेस, और विड्थ आ गया 50 इंचेस। और फिर अगली लाइन पे क्या बोला मैंने, एरिया इज ए इंटू बी, यानी कि ए इंटू बी, 70 इंटू 50। इन दोनों को मल्टीप्लाई करके बेटा हमने प्रिंट कर दिया, और ये आपका प्रिंट हो गया यहाँ पे, एरिया इज, ठीक है, 3500, 70 इंटू 50 यानी 3500, ऐसे आपका एरिया यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा। तो आई होप कि ये वाला पार्ट आपको थोड़ा क्लियर हो गया होगा, और अगर ये पार्ट क्लियर हो गया है तो तीसरा वाला फिर बहुत इजी है। फिर ये वाला जो वॉल्यूम वाला मेथड है, ये फिर आपके लिए बहुत इजी हो जाता है। वॉल्यूम वाले में क्या, जरा देखिए, वॉइड वॉल्यूम डिस्टेंस डब्लू डिस्टेंस एच, W यानी विड्थ और H क्या हो गया आपका, हाइट। तो देखिए वॉल्यूम निकालना है, वॉल्यूम निकालने के लिए आप जानते हो कि वी नीड 3 मेजरमेंट, लेंथ विड्थ एंड हाइट। पर यहाँ पे देखिए चीज फिर से वही है कि वॉल्यूम वाले मेथड में वी आर ओनली पासिंग 2 ऑब्जेक्ट्स, ठीक है ना, W और H। ठीक है, तो अब फिर से वही चीज़ आपके कई लोगों के माइंड में आती है कि यार केवल 2 ही ऑब्जेक्ट पास किए हैं, दो मेजरमेंट पास किए हैं, विड्थ और हाइट, ठीक है, तो लेंथ कहाँ रह गया। तो लेंथ के लिए अब आप नहीं परेशान होंगे, आई होप। लेंथ क्या बन जाएगा आपका, करंट ऑब्जेक्ट बन जाएगा, यानी कि जब आपको वॉल्यूम कैलकुलेट करना हो तो लेंथ को बनाइए करंट ऑब्जेक्ट, और डब्लू और एच यानी विड्थ और हाइट को एज ए आर्गुमेंट पास कर दीजिएगा। ठीक है, तो आइए देखते हैं मेन में कैसे हमने इसको मैनेज किया। तो अब जरा मेन की लास्ट लाइन चेक करिए, मेन की लास्ट लाइन क्या है बेटा, विड डॉट वॉल्यूम एच टी कॉमा लेन। अब ध्यान दीजिए लेंथ को, सॉरी, अच्छा आपकी बार ये देखिए यहाँ पे मैंने क्या किया है, विड्थ को मैंने बेटा करंट ऑब्जेक्ट बना लिया है, ठीक है ना, जानबूझ के, ताकि आपको थोड़ा समझने में कि मतलब ये समझ में आए कि किसी को भी बना सकते हैं। ठीक है, तो आपकी बार मैंने विड्थ को बना लिया करंट ऑब्जेक्ट, और इसमें बेटा मैंने लेंथ को
और हाइट को, यानी कि ये जो आपके दो ऑब्जेक्ट थे इन दोनों को मैंने यहाँ पे इसके अंदर पास कर दिया। तो ये जो लेन है ये कहाँ जाके स्टोर होगा? एच में। तो आप चाहो तो इसका नाम यहाँ पे एल भी कर सकते थे, लेकिन चलिए आपको समझने के लिए कि नाम कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो ये जो एच है लेन इसमें आके स्टोर होगा, और ये जो एच टी है ये एच टी आपका डब्ल्यू में आके स्टोर होगा। समझ गए ना यहाँ पे? तो आप इनके नाम अपने अकॉर्डिंगली चेंज कर सकते हैं जैसा समझ में आए, ठीक है। तो यानी आपने ये कॉल किया वॉल्यूम, एच टी और लेन, ये दोनों आपके यहाँ पे आके स्टोर हो गए, ठीक है। तो ये जो लेंथ आया है, ठीक है, ये जो लेंथ आया है वो मेरे पास एच के नाम से आया है, और ये जो हाइट आया है, हाइट मेरे पास किस नाम से आया है बेटा? ये जो हाइट आया है ये यहाँ पे डब्ल्यू के नाम से आया है, ठीक है। और दोनों के जो मेज़रमेंट हैं वो यहाँ पे नोट कर लीजिए। एच के जो मेज़रमेंट हैं 5 और 10, और एच टी के मेज़रमेंट हैं हमारे पास 2 और 6, ठीक है। तो ये ऐसे यहाँ पे देखिए विट के पास 3 ऑब्जेक्ट हो गए। अब अंदर आइए, पहले आपने बोला इंटीजर इक्वल टू दिस डॉट कन्वर्ट, तो आपको पता है ना ये टाइम अभी विट करेंट ऑब्जेक्ट है। कन्वर्ट वाला फंक्शन कहाँ चलेगा? विड की बॉडी में, और विड के फीट और इंचेस को कन्वर्ट करके इंच में वापस कर देगा। तो इसके फीट और इंचेस 12 हो जाए, 48 + 2, यानी ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारी? ए की वैल्यू आ जाएगी 50। फिर आपने कहा इंटीजर बी इक्वल टू डब्ल्यू डॉट कन्वर्ट, ठीक है। ये कौन सी वैल्यू है डब्ल्यू? ये जो हाइट आई थी, तो हाइट में आपने 2 × 2 and 6 पास किया है, तो कन्वर्ट वाला फंक्शन W यानी कि हाइट के अंदर चलेगा, और 2 × 6 यानी कि 30 कर देगा रिटर्न। तो B की वैल्यू आपकी 30 हो जाएगी, ठीक है, B की वैल्यू 30 हो जाएगी। और फिर इंटीजर C इक्वल टू H डॉट कन्वर्ट, ये जो सेकेंड ऑब्जेक्ट था, सेकेंड ऑब्जेक्ट लेंथ में लेंथ वाला के स्टोर हुआ है, 5 × 10 यानी कि C की वैल्यू 70 हो जाएगी, ठीक है। तो बेटा ऐसे हमको यहाँ पे तीनों मेजरमेंट इंच के फॉर्म में मिल गए। अब आप क्या कर सकते हैं? आराम से अपना यहाँ पे वॉल्यूम निकाल सकते हैं, ठीक है। तो इसका जो भी आंसर आएगा, ठीक है, तो मेरा आंसर आ रहा है 1,05,000, ठीक है, इंच क्यूब। वो लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप खाली इसको ऐसे ही यहाँ पे छोड़ सकते हैं। तो ऐसे बेटा आपका जो है यहाँ पे हम लोग आराम से ये वाला प्रोग्राम कर सकते हैं, ठीक है। तो आई होप कि थोड़ा सा आपको ये प्रोग्राम, ये भी देखिए बेसिक प्रोग्राम था, और अब अगली बार से हमारी जो प्रोग्रामिंग शुरू होगी वो फुल फ्लेज प्रोग्रामिंग, यानी ऐसे प्रोग्राम जो एग्ज़ाम्स में आते हैं, बोर्ड्स में आते हैं, ठीक है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू वेरी मच।